आज का 77वां सवाल है, कूलिंग टन यानी टीआर क्या दर्शाता है? ए भार, बी शक्ति, सी शीतलन क्षमता, डी दबाव। इसका सही आंसर है सी शीतलन क्षमता। 78वां सवाल है, किस तरफ सुपरहीट मापी जाती है? ए ऊपरी तरफ, बी तरल रेखा, सी चूषण रेखा, डी संगणक। इसका सही आंसर आपको कमेंट में कमेंट करके देना है। थैंक यू।